तो भाई पीयूष को डर लग रहा है तो पीयूष नहीं आ रहा है, मैं अकेले ही जा रहा हूँ अब। वो देखो भाग गया। उठाओ उठाओ ऊपर उठाओ। डर लग रहा है मेरे को यहाँ से देख के भी। गाइस इसको कितनी ऊंची उठा दी भाई, ऑलमोस्ट छत पे पहुंचने वाली है। हे गाइस गुड मॉर्निंग, वेलकम टू माय न्यू व्लॉग। तो अभी सुबह के बज रहे हैं 4:56। फिलहाल मैं उठ गया हूँ, जल्दी से रेडी होते हैं और चलते हैं सीधा जिम। भैया सुबह सुबह का व्यू देखो कितना मस्त लग रहा है, ऑरेंज ऑरेंज पहाड़ भी दिख रहे हैं, कितना प्यारा लग रहा है देखो। गाइस तो फिलहाल जिम से आ गया हूँ और यहाँ पे देखो पीयूष रेडी हो गया स्कूल जाने के लिए, ब्रेकफास्ट कर रहा है। और गाइस देखो यहाँ भी बड़े बड़े 4 पेड़ लगा दिए, जो ऊपर लगाए थे गिर गए थे ना, वो यहाँ लगा दिए हैं। यहाँ ज़्यादा अच्छे लग रहे हैं देखो। अगर मैं सामने से दिखाऊँ ना, सामने से ये एरिया और अच्छा लग रहा है देखो। भाई कुनाली मेरे को सुबह से परेशान कर रहा है पूल में जाने के लिए, कह रहा है पूल में चलो पूल में चलो पूल में चलो, क्योंकि भाई मम्मी इसको गुस्सा कर रही है ना कि नहीं जाना, कल बर्फ में गया है। तो ये मेरी वजह से हो रहा है कि सौदा जाएंगे तो सौदा को डांट पड़ेगी, लेकिन मुझे डांट नहीं पड़ेगी, वो बड़े हैं, है ना। देखो बहुत चालू है भाई, ये बहुत चालू है। चलो यार सौदा कितना मजा आएगा, बढ़िया नहाएंगे। हाँ फिर उसके बाद उसका पानी है ना सारा घास में डालना है, तो चले फिर। चलो भाई लाइफ में बस ऐसा छोटा भाई चाहिए जो बोले कि तुम डांट खाओ मेरे दम पे, मैं ऐश करूं और तुम सब कुछ करो, तुम डांट खाओ, ऐसा छोटा भाई चाहिए। चलो भाई फिलहाल चलते हैं। मैं तो कूद रहा हूँ भाई। भाई कितना मस्त लग रहा है भाई, कल इसमें बर्फ डाली थी ना, ठंडा हो रहा है पानी, बहुत ठंडा हो रहा है। कूद जा। मैं तो पूल से बाहर आ गया, अब ये नहीं आएगा, मुझे पता है इसको बहाना चाहिए था बस एक बार पूल में जाने का। ओ भाई बाढ़ आ गई, बाढ़ आ गई। गाइज अभी हम अम्मा बाबू के रूम में आए और एक आपको लाइफ की रियलिटी दिखाता हूँ। ये देखो भाई इतनी सारी दवाइयाँ, ये देख रहे हो गाइज, यहाँ पे इतनी सारी दवाइयाँ, यहाँ पे इतनी सारी दवाइयाँ, यहाँ पे इतनी सारी दवाइयाँ, इतनी सारी दवाइयाँ, दवाइयाँ, ये सब दवाइयाँ। ये देखो भाई क्या प्रॉब्लम हो रही है आपको ऐसी? मेरे को एक तो यहाँ दर्द है नस में, फिर नस में ना यहाँ दर्द है, यहाँ रागों में मुट्ठी बंद गई। अच्छा और तब मैं बैठ नहीं पा रही, तो यहाँ से यहाँ सब दर्द ही ठहरा। सब दर्द की दवाइयाँ? दर्द की कोई, ये तो बस ताकत की है। ताकत की? ये हफ्ते में एक बार लेने होंगे ना? हफ्ते में एक बार। दिए। और ये पानी में घोल के है मैंने। भाई देख के ना मेरा तो सर चकराता है यार, मतलब कि इसीलिए कहते हैं हेल्दी रहो, हेल्दी खाओ, हेल्दी लाइफस्टाइल जियो। ऐसा ही ठहरा मैं। जबकि अम्मा का कितना हेल्दी लाइफस्टाइल था, है ना, गांव में काम करा मस्त। अरे जब से पैर को रोड निकाला, पैर टूटा तब से हुआ है, पहले तो मैं ठीक तो थी। उतना याद है तेरे को? मतलब आप कहना चाहते हो कि मेरी वजह से हुआ है, मैंने आपका पैर तोड़ा था? ठीक है, थोड़ा नहीं बाइक तो मैं ही चला रहा था जब आपने टायर में पैर तोड़ता, तिल लच्छी मार था, लच्छी तो तूने मारी। मजाक कर रहा हूँ यार, मैं ऐसा मत कर, मजाक कर रहा हूँ। तब से वो एक तो बुढ़ापा ठहरा, 70-74 वर्ष कम नहीं है, बहुत। आप भी खाते हो दवाइयाँ? ना वो नहीं खाते। चलो छोड़ दिया, सही किया। दादी जी को एक गोली देते थे, बोले बुला रहे हैं, ये आज नहीं आता हूँ, खा देंगे। डॉक्टर के पास मना करते हैं बाबू जाने। हाँ ये मेरे को अरे एक एज के बाद पता हो ही जाता है, और अभी तो उनको तो 74 में हो रहा है, हम लोगों को देखना हमें तो 40 में ही होना शुरू हो जाएगा, देखना। अब मेरा, मैं तो कह रही हूँ भाई मेरे को तो हेल्दी लाइफस्टाइल करना है यार, मेरे को नहीं खानी दवाइयाँ। कितना ही करो, देखो कितनी मिलावट है खाने पीने में, कितना ही हेल्दी खा लो, मिलावट है ना, कितनी चीजें उगाओगे बताओ घर में भी। भाई मैं तो सब उगा दूंगा। जब से तेरी बुआ की शादी में ऊपर से गिरी ना, तब से मेरे कमर में चोट आ गई। अच्छा बुआ की शादी की वजह से हुआ आपको? हाँ, पहले शादी की वजह से हुआ बुआ की? पहले शादी से ही पहले ही आपको गिर गई ना मैं। आपको मेरी बाइक की वजह से हुआ या बुआ की शादी की वजह से हुआ? बुआ की शादी से पहले ही से ही मैं गिर गई, तब से मेरे कमर में चोट है। अच्छा तेरे को याद है ना? हाँ मुझे याद। गाइस अम्मा की पूरी बॉडी में प्लास्टर था, पूरी बॉडी में, पूरी बॉडी में। अम्मा गिर गई थी ऊपर छत से गांव में। फिर जब तेरी मम्मी घर रही 4 महीने, तब उसने मेरे को खिलाया, नहलाया धोलाया, हाथ भी बदा था। वही तू जब आती थी वही मैंने तो देखा है, मैं छोटा सा था ना, अम्मा को पूरा प्लास्टर, सोचो आप, पूरी बॉडी में, इधर हाथ पैर में हो गया पेन, पूरा प्लास्टर लगा। गिर गई मैं ऊपर से। तो वहाँ क्यों चढ़े आप? अरे मैंने कहा साफ सफाई करूंगी, और शादी थी ना,
वो चूना लगाने के लिए ऊपर चढ़ी और पक्के से गिर धाने के लिए, झाड़ू लगाने के लिए गई ना मैं। तो भाई एट द एंड देख लो, यही सब होता है। चाहे आपके पास कितना कुछ भी हो, एट द एंड आपको दवाइयाँ ही खानी पड़ती हैं। मैं ठीक, आप कम से कम इतनी उम्र तक तो फिर तभी तो मैं सही हो। ठीक हूँ। हाँ हमारा पता नहीं क्या होगा। बिल्कुल होने वाला है। गाइस लाइफ में ना कभी भी कुछ भी हो सकता है यार, कुछ भी। लाइफ का कुछ नहीं पता। अभी तो सभी सही हैं, सब मस्त जी रहे हैं। बट इतनी दवाइयाँ खा रहे थे, दवाइयों से होगा क्या शरीर में? पता नहीं क्या होगा इतनी दवाइयों से शरीर में। जो होगा देखा जाएगा भाई। इट्स नॉट लाइक कि जोशी फैमिली में तकलीफें नहीं है, तकलीफें हर फैमिली में है गाइस। जोशी फैमिली में भी हैं, भट्ट फैमिली में भी हैं। पर बाबू का सही है, बाबू कह रहे मैं सहन कर लूंगा, मैं दवाई खाऊंगा ही नहीं। पहले खूब खा लिया दवा, हाँ, खूब खा लिया, अब नहीं खा रहा हूँ। हाँ। आज हम हमारी पॉर्श को उड़ाने वाले हवा में। इसको मतलब अपने घर से भी ऊपर हवा में उड़ाने वाले हैं हम। कैसे उड़ाने वाले हैं वो आप देखना। और उड़ा के ना इसको रख देंगे ऊपर हमारे घर की छत पे, पॉर्श को। वैसे तो यहाँ पे खड़ी रहती है, कभी बेसमेंट में खरीदती है, लेकिन आज मेरे को लगा कुछ अलग करते हैं और इसको उड़ाते हैं और बैठेंगे भी इसमें उड़ते हुए। तो वो कैसे होने वाला है? वो होगा क्रेन की मदद से। हमने क्रेन मंगाई है, क्रेन से बांधेंगे इसको, इसमें बैठेंगे और इसके हाथ में उड़ते हुए जाएंगे, ऐसे उड़ते हुए सीधा छत पे हमारी पॉर्श। और इस बारे में मम्मी को नहीं पता, किसी को नहीं पता भाई। ये हमारा प्लान था और मैंने कहा ट्राई करते हैं कुछ एडवेंचरस, क्योंकि आज तक मेरे ख्याल से किसी ने किया नहीं है यहाँ पे इंडिया में अपनी सुपर कार को ऐसे हवा में उड़ाने वाला। तो मैंने कहा चलो हम कर लेते हैं, पहले ट्राई करते हैं। करें फिर? चलो भाई अभी क्रेन आ चुकी है बाहर, उसको पहले बांधेंगे इससे और फिर भाई थोड़ा बहुत डर भी लग रहा है, बिकॉज अगर गिरी तो भाई कहानी ख़त्म। गाड़ी फूटेगी और हम भी फूटेंगे, पिचक जाएंगे पूरे, गाड़ी में गोला बन जाएगा हमारा। साहिल भी आ गया। साहिल आज गाड़ी को छत में रख रहे हैं, ठीक है? हाँ, उड़ा के। साहिल को पता ही नहीं है, साहिल कह रहे हैं गाड़ी को उड़ाएंगे हवा में। फूट जाएगी। कुछ नहीं होगा यार। तो कुणाली क्या लगता है क्या होगा? क्या होगा, गाड़ी उठ सकती है। और क्या क्या लगता है? मजा आएगा, कोई दिक्कत नहीं है। गाइस छत पे रखेंगे यहाँ पे सीधा। छत देख के आते हैं, चलो पहले छत में जगह है या नहीं है। पहले ना गाड़ी को उड़ने देना, पहले खुद मत बैठना। क्यों? अरे खुद उसको नीचे बैठा के एक बार पहले टेस्ट करना ना कि हाँ ठीक तो है ना, मजबूत तो है ना, फिर बैठना खुद। और गाइस ये सब चीज़ें आप ट्राई मत करना कभी भी। हम जो भी करते हैं हम सेफ्टी के साथ करते हैं और अच्छे से देख के करते हैं जो भी करते हैं ना। तो भी छत में आ गए हैं। अरे यार यहाँ तो तार तूर बंधी हुई है। और गाइस वो देखो सामने क्रेन भी आ चुकी है, उससे उठेगी हमारी पॉर्श। गाइस मम्मी तो किचन में। मम्मी क्या कर रहे हो? प्रसाद बना। अच्छा प्रसाद बना रही है, मम्मी का व्रत है। मम्मी के व्रत के दिन आज बहुत बढ़िया काम होने वाला है। मम्मी क्या काम है? हैं? क्या काम है? बहुत बढ़िया काम होने वाला है। क्या बढ़िया? आज हमारी पॉर्श उड़ने वाली है। उड़ने वाली है? हाँ वैसे चलती है ना, बट आज हम पॉर्श में एक ऐसा मोड लगाएंगे कि पॉर्श उड़ जाएगी। दिमाग खराब मत करना, खराब हो कहीं टूट टाट गई ऊपर से गिर के। उल्टी काम मत करना, पहले बता दिया मैंने। तेरे तो उल्टे ही काम होते हैं सब। बारिश आ गई यार। भाई धूप भी है और बारिश भी है, देखो। भाई मम्मी को लग रहा है हम सिर्फ गाड़ी को उड़ाने वाले हैं, बट हम गाड़ी में बैठ के खुद भी उड़ने वाले हैं। मम्मी को ये नहीं पता है। बारिश क्यों आ रही है लेकिन? अरे भगवान आपसे ये बोलना चाहते हैं कि मत करो, इसलिए बारिश करवा दी। बारिश थोड़ी हल्की हो गई है। अब फिलहाल गाड़ी को बाहर निकालते हैं और फिर बांधते हैं और फिर ऊपर चढ़ाते हैं। बढ़िया चलो। चाचा जी आज पता क्या होने वाला है? आज पॉर्श उड़ने वाली है। सही में? हाँ आज हाँ, ऐसे? अभी दिखाते हैं। गाइस तो अभी गाड़ी यहाँ पे रख दी है, यहाँ से उठाएंगे और फिर ऊपर लेके जाएंगे, बिकॉज सामने से ना हमारे घर का लॉन बहुत बड़ा है, तो वहाँ से पॉसिबल नहीं हो पा रहा था, इसलिए यहाँ प्लॉट में लाए हैं। पीयूष को बहुत डर लग रहा है भाई, बहुत ही भी नहीं है, कुछ भी हो सकता है ना। इस तो फिलहाल बांधने वाले क्रेन से। देखो क्रेन भी आ चुकी है और गाड़ियों के चारों टायर से यहाँ पे देखो बांध दिया है। क्या छत खोल दें? लो भाई छत खोल दी है। ओ गाइस टेस्टिंग चल रही है अभी फिलहाल। दब गया भाई ये तो। तब क्या भाई, तू नहीं आ रहा? तो भाई पीयूष को डर लग रहा है तो पीयूष नहीं आ रहा है, मैं अकेले ही जा रहा हूँ अब। वो देखो भाग गया, वो देखो चलो अब उठने वाली है हमारी गाड़ी। सीट बेल्ट लगा ली है मैंने। ओ भाई उड़ गई उड़ गई उड़ गई भाई, तो झूले की तरह लग रहा है एकदम। भाई सच बताऊँ तो बहुत डर लग रहा है, मेरे हाथ भी कांप रहे हैं और मैं अकेला ही हूँ ना, एक तो पीयूष भी नहीं है साथ में अब तो। लेकिन जो भी होगा बढ़िया होगा। ये देखो भाई, ये देखो मैं कहाँ पे हूँ, ये देखो मैं कितनी ऊपर हूँ, यहाँ से घर भी दिख रहा है हमारा, ये देखो। और पीयूष वहाँ पे देखो, पीयूषी
कैसा लग रहा है कहीं देखो हवा में गाड़ी चला रहा हूँ मैं हवा में देखो गाइस डर तो लग रहा है उनके चेहरे से। ओ हो उठाओ उठाओ ऊपर उठाओ। डर लग रहा है गाइस मेरे को यहाँ से देख के भी। गाइस इसको कितनी ऊंची उठा दी भाई, ऑलमोस्ट छत पे पहुंचने वाली है। ये देखो पूरा नीचे से दिख रहा है इसका सिस्टम। मुंह देखो उनका मुंह देखो भाई। बहुत डर लग रहा है सच बता रहा हूँ। डर तो लगेगा ही थोड़ा। उठा दी। बाय बाय। कुछ टाइम बाद तो दिखना ही बंद हो जाएगी गाइस ये। तो गाइस फाइनली पहुंचने वाले हैं ऊपर हम। देखो हाँ यहाँ भाई आवाज़ भी कर रही है यार। ये देखो गाइस ये तो लाइफ टाइम एक्सपीरियंस हो गया यार। पीयूष तो उतर गया डर के मारे, लेकिन मैं देखो भाई मैं नहीं डरा, लेकिन फट बहुत ज़्यादा रही है। बहुत डर लग रहा है, बहुत ही ज़्यादा। नहीं भैया जान है ना ऐसे इसको तो लेने नहीं। फाइनली नीचे आने वाला हूँ मैं, लेकिन मज़ा आ गया भाई। ओ चलो भाई मैं उतर जाता हूँ फिलहाल। ओ भाई ये तो बहुत खतरनाक था यार। तो गाइस प्लान में चेंज है, हम छत में नहीं रख रहे बिकॉज इसका ना यहाँ से पूरा मुड़ गया है आगे से पूरा, मतलब बहुत सारे डेंट लग गए हैं इसमें। ये देखो यहाँ पूरा डेंट लग गया है, यहाँ से पूरी पिचक गई है। यहाँ से भी ये डेंट लगा है थोड़ा सा, यहाँ एलॉय पूरा डेंट आ गया एलॉय में, यहाँ पे हो गया है, पीछे भी, मतलब चारों साइड ही हो गया थोड़ा थोड़ा। ये तो आई थिंक किसी ने नहीं किया होगा आज तक इंडिया में कि अपने घर के ऊपर सुपर कार हवा में उड़ा दी। गाइस तो फिलहाल गाड़ी पार्क कर दी है, लेकिन एक प्रॉब्लम आ गई है इसमें, इसके डोर में बहुत तेज़ आवाज़ आ रही है। मैं आपको दिखाता हूँ। देखो जैसे ही डोर खोलूँगा ये दिक्कत आ रही है। तो भाई आप लोग ट्राई मत करना ये सब, क्योंकि हम बहुत सेफ्टी के साथ में प्रोफेशनल लोगों के साथ में ही करते हैं ये सब चीज़ें। और गाइस इस बारे में अभी मम्मी को नहीं पता है, मम्मी को पता होता है ना मम्मी तो करने नहीं देती। मम्मी तो अपना पूजा करी, मम्मी का व्रत है ना आज। डिनर हो चुका है, अब फिलहाल फिर से मैं आ गया स्टूडियो में एडिटिंग करने के लिए और मस्त डिनर किया फैमिली के साथ में। और मुझे काफ़ी लक्की फील होता है कि मैं अपनी फैमिली के साथ में बैठ के डिनर कर पाता हूँ भाई। ये बहुत बड़ी मतलब ब्लेसिंग होती है मुझे तो लगता है। चाहे आप लाइफ में कितने सक्सेसफुल हो, अगर तुम फैमिली के साथ में डिनर नहीं कर पा रहे हो, खाना नहीं खा पा रहे हो, तो बहुत कुछ मिसिंग लगता है ना। तो अब काफ़ी अच्छा फील होता है। थैंक यू सो मच गाइस, मिलते हैं नेक्स्ट व्लॉग में। थैंक्स मच फॉर वॉचिंग।